मेरा नाम अतक सैनी है। मैं पिछले 10 सालों से लिख रहा हूँ। इससे पहले बहुत सारी कविताएं लिखी है। अभी जो इस समय में लिखी है मैंने एक सप्ते में, वही कविताएं आपके सामने लिख रहा हूँ, बोलने जा रहा हूँ। बोलने से पहले मैं जिनके बारे में लिखता हूँ उसके बारे में कुछ परिचय दे देता हूँ एक शायरी के साथ में, कि क्या बताऊँ कैसे बताऊँ, क्या बताऊँ कैसे बताऊँ, कौन है वो, कैसी है वो। बिन फेरे परिणय सूत्र में बंध गए, बिन फेरे परिणय सूत्र में बंध गए। गौर करना कभी मेरी हर कविता की पंक्ति में वो रंग गए। गौर करना कभी वो मेरी हर कविता की पंक्ति में वो रंग गए। तो उसी के ऊपर लिखी हुई एक कविता है, उसकी गोदी में। कि उसकी गोदी में जब सिर रख, उसकी गोदी में जब सिर रख, मैं जुल्फों की छांव में सोता हूँ, तो लगता है अब जीवन में, तो लगता है अब जीवन में सब कुछ पाकर रोता हूँ, सब कुछ पाकर रोता हूँ। कि बाहों की वह हल्की गर्मी माँ की याद दिलाती है, बाहों की वह हल्की गर्मी माँ की याद दिलाती है। सनसिक्त हर एक स्पर्श मन को खूब सुलाती है, मन को खूब सुलाती है। सांसों की वह धीमी लेह में, वर्मा जी, कि सांसों की वह धीमी लेह में गीत कोई बहता है। हृदय न जाने कब नींदों में मोती सा कोई रहता है, मोती सा कोई रहता है। किस दुनिया की आपा धापी से, जब देखो परेशान हो जाते हैं व्यक्ति, सुबह से शाम तक काम करता है और परेशान हो जाता है, वापस घर जाता है तो उसको क्या चाहिए, अपनी पत्नी का या अपनी भी जो गर्लफ्रेंड वगैरह है जिसके पास वो जाता है उसका प्रेम चाहिए। तो दुनिया की आपा धापी से जब थककर लौट आता हूँ, उसके आंचल की छाया में खुद को फिर पाता हूँ, खुद को फिर पाता हूँ। कि लगता है जैसे ईश्वर ने माँ के बाद बनाया हो, लगता है जैसे ईश्वर ने माँ के बाद बनाया हो, कोई एक सुरक्षित कोना जिसमें मुझको समाया हो, जैसे कोई सुरक्षित कोना जिसमें मुझको समाया हो। ना भय शेष ना कोई चिंता, बस उसकी चुप्पी बोलती है। ना भय शेष ना कोई चिंता, बस उसकी चुप्पी बोलती है। और मुझे गहरी नींदों में हर पीड़ा से बोलती है, हर पीड़ा से बोलती है। ये उसकी गोदी में एक कविता थी। आज सुबह लिखी थी मैंने एक और कविता, मैं आप लोगों के सामने वो लिख देता हूँ। थोड़ी सी संबद्ध है तो आप लोगों को समझ में आएगी, थोड़ी मुश्किल हो सकती है क्योंकि प्योर हिंदी में है। तो मैं वो लिख लेता हूँ, आपको आपके सामने रख देता हूँ। वो है जैसे खेतों के अंदर जो प्रेम खिलता है ना एक पति और पत्नी के बीच में, या प्रेमी और प्रेमिका के बीच में, जब वो खेतों में मिलता है तो उसके ऊपर लिखी हुई है। देखना आप प्रकृति का सौंदर्य देखना, प्रेमी और प्रेमिका का जो प्रेम होता है प्रकृति के सौंदर्य में वो देखना। कि मृदुल मृदंग सा बजता खेत, हिलती हरियाली गान करे। मृदुल मृदंग सा बजता खेल, हिलती हरियाली गान करे। सुरभित पवन के आलिंगन में प्रेमिल मधुर संगीत जरे, प्रेमिल मधुर संगीत जरे। फिर सरसों का खेत होता है तो सरस धूप की स्वर्ण धार में, सरस धूप की स्वर्ण धार में तेरे केस कमल से सिटके। लाज भरी अखियों के सागर में, लाज भरी अखियों के सागर में मधुर अदर के सपने मिटके, मधुर अदर के सपने मिटके। कि किरियले की नर्म अंगुलियों से, किरियले की नर्म अंगुलियों से तेरा कर मेरा कर थामे, कर मतलब हाथ, तेरा कर मेरा कर थामे। वीग वृंद के गान मधुवन में हम निज राग समर्पण गाए, हम निज राग समर्पण गाए। कंचन धूल में रस बसकर, कंचन धूल में रच बसकर तेरे पांव की पायल बोले। पुष्प वाटिका पुलकित धरती, पुष्प वाटिका पुलकित धरती, हमारे पने गान में खोले, हमारे पने गान में खोले। हल्के झोंकों की मंद गति में, हल्के झोंकों की मंद गति में। खेतों के अंदर जो होता है प्रकृति का सौंदर्य वो अब मैं लिख रहा हूँ आगे।
हल्के झोंकों की मंद गति में तेरे आंचल का नर्तन हो, शाखों की ओट में चुपचाप, शाखों की ओट में चुपचाप प्रेम का प्रथम स्पंदन हो, प्रेम का प्रथम स्पंदन हो। धरती गगन ओ पवन सुगंधित, धरती गगन ओ पवन सुगंधित, सब बन जाए गुप्त सखा, खेतों के विस्तृत अंकन में सज जाए तेरे मेरे प्रणय चित्रकला, तेरे मेरे प्रणय चित्रकला। धन्यवाद।